हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं रविपाल और आप देख रहे हैं चैलेंज वीडियो। तो दोस्तों, आज की चैलेंज वीडियो होने वाली है कुछ अलग, क्योंकि हम हैं छोटे बच्चों के साथ। आज चैलेंज होने वाला है छोटे बच्चों में। ये हैं कुलदीप और ये हैं शिवा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों ही चैलेंजर आ चुके हैं। उन्हीं के सामने पूड़ी और छोले का यहाँ पर चैलेंज लगा हुआ है। महाथाली चैलेंज यहाँ पर लगवा दिया गया है। और यहाँ पर जो भी चैलेंजर सबसे पहले इन महाथाली चैलेंज को खा करके पूरा करेगा, उसको 200 रुपये का इनाम यहाँ पर दिया जाएगा। तो यहाँ पर पूछते हैं, तुम करेंगे पूरा या आप कर पाएंगे? ओके। अच्छा, दोनों में से कौन कर पाएगा पहले ये बताइए। मैं कर सकता हूँ। कर सकते हैं? पूरे जुनून के साथ बोल रहे हैं। और आप? हम भी कोशिश करेंगे। अच्छा, तुम हंस के बोल रहे हो कोशिश करेंगे। हाँ, दोनों ही चैलेंजर कह रहे हैं कोशिश करेंगे। चलिए इनको बैठाते हैं, देरी ना करते हुए वीडियो कराते हैं शुरू। बैठ जाइए। आप देख सकते हैं दोनों ही चैलेंजर बैठ चुके हैं अपनी थाली के सामने। और यहाँ पर जो आज चैलेंज है वो है छोले और पूड़ी का। और कुलदीप और शिवा दोनों ही चैलेंजर बैठ चुके हैं। और यहाँ पर इनाम जो रखा गया वो 200 रुपये का इनाम रखा गया। देखते हैं कौन सबसे पहले अपने इस चैलेंज को पूरा कर पाएगा। जो सबसे पहले इस थाली को खाकर अपने चैलेंज को पूरा करेगा उसको 200 रुपये का इनाम दिया जाएगा। तैयार हैं आप? तैयार है। आप भी तैयार है। हाँ, शिवा भी तैयार है। चलिए मैं जैसे ही 3 तक गिनती बोलता हूँ आपको शुरू कर देना है, ठीक है? 1 2 3। चलिए यहाँ पर शुरू कर दिए। और यहाँ पर कुलदीप ने और शिवा ने बहुत तेज़ी के साथ कोशिश शुरू कर दी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत तेज़ी के साथ। और आप देख ही सकते हैं दोस्तों, कुलदीप की स्पीड भी काफ़ी तेज़ है और शिवा की स्पीड भी काफ़ी तेज़ है। ये चैलेंजर छोटे बच्चे हैं आज की चैलेंज वीडियो में। अब देखते हैं कौन अपने चैलेंज को पूरा कर पाता है। यहाँ पर क्या कुलदीप कर पाते हैं या फिर जो शिवा हैं वो अपने चैलेंज को पूरा कर पाते हैं। काफ़ी तेज़ी के साथ कोशिश कर रहे हैं और छोटे बच्चे भी आ गए हैं इधर चैलेंज देखने के लिए। बच्चों का ये आज चैलेंज है। काफ़ी तेज़ी के साथ कोशिश की जा रही है अपने चैलेंज को पूरा करने में। जो भी सबसे पहले अपनी थाली को खाकर पूरा करेगा, चैलेंज को पूरा करेगा, उसको 200 रुपये का इनाम यहाँ पर दिया जाएगा। तो देखते हैं कौन पूरा कर पाता है। काफ़ी तेज़ी के साथ कोशिश की जा रही है यहाँ पर लगातार। और आप देख ही सकते हैं शिवा के पास अभी भी यहाँ पर पूड़ियाँ हैं। और मान सकते हैं कि दोनों जो चैलेंजर हैं बराबर टक्कर दे रहे हैं एक दूसरे को, क्योंकि यहाँ पर कह नहीं सकते कौन आगे है और कौन पीछे है। 8 पूड़ियाँ यहाँ पर रखी गई हैं और छोले आपको दिख ही रहे हैं। इस महाथाली में 8 पूड़ियाँ और छोले का आज चैलेंज है। अब देखते हैं ये चैलेंजर कौन जीत पाता है और कौन जीतेगा 200 रुपये का इनाम। काफ़ी तेज़ी के साथ कोशिश की जा रही है। कुलदीप भी कोशिश कर रहे हैं काफ़ी तेज़। अब कुलदीप के सामने अगर बात करें तो शिवा काफ़ी छोटे भी हैं, लेकिन फिर भी बराबर की टक्कर दे रहे हैं। आप बताइए कि इन दोनों में कौन सबसे तेज़ खा रहा है अभी तक, कमेंट करके ज़रूर बताएं। बहुत तेज़ी के साथ कोशिश कर रहे हैं कुलदीप, और शिवा भी उसी कड़ी में बहुत स्पीड पकड़ रहे हैं बहुत तेज़ी के साथ। काफ़ी तेज़ी यहाँ पर आप देख सकते हैं कुलदीप की 4 पूड़ियाँ खा चुके हैं और 5वीं पूड़ी उनके हाथ में है। वहीं शिवा की बात करें तो 5वीं पूड़ी शिवा खा चुके हैं, आधी पूड़ी खा चुके हैं और कोशिश कर रहे हैं लगातार। आप देख ही सकते हैं दोस्तों, शिवा भी कोशिश कर रहे हैं अपनी थाली को समाप्त करने की। आपको प्याज भी खानी होगी जो सलाद के रूप में रखी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लगातार अगर इनको ज़रूरत रहेगी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी तेज़ी के साथ दोस्तों कोशिश कर रहे हैं दोनों ही चैलेंजर। इधर शिवा भी और उधर कुलदीप। बहुत तेज़, बहुत खूब, बहुत अच्छे, बहुत अमेजिंग, बहुत तेज़ी के साथ कोशिश कर रहे हैं। अब देखना ये होगा कि कौन अपने चैलेंज को पूरा करके 200 रुपये की भी राशि लेते हैं। यहाँ पर आप देख ही सकते हैं दोस्तों दोनों ही चैलेंजर, जो बच्चा चैलेंजर आज मान सकते हैं, बच्चों का चैलेंज है यहाँ पर। और शिवा हंस क्यों रहे, अपने खाने पर ध्यान दें। बहुत खूब, जीत सकते हैं। अगर जीत सकते हैं मौका है तुम्हारे पास। अगर खा सकते हैं तो खा सकते हैं और खा करके जीत। बहुत अच्छे। यहाँ पर मुझे हंसी आएगी अभी शिवा की जो एक्टिविटी है उसको देख के। चलिए कोई नहीं, बहुत बढ़िया, अमेजिंग तरीका है, अच्छा है, मेहनत कर रहे हैं और वीडियो के विनर भी कहलाएंगे और साथ में इनाम भी मिलेगा। अब देखना ये होगा कि कौन
इस वीडियो का विनर कहला पाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं शिवा की एक कुड़ी बची हुई है, कुलदीप की अभी 1.5 कुड़ी। बहुत खूब, बहुत बेहतरीन। आपको प्याज भी खानी होगी शिवा, यदि आप रेस में आगे हैं तो, और छोले जो हैं वो भी आपको खाने होंगे। बहुत तेज़ी के साथ कोशिश की। यहाँ पर इसको मुझे दे दीजिए। चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। यहाँ पर कुलदीप की तरफ अगर ध्यान दें तो कुलदीप भी अब बराबर की रेस है। अब देखते हैं कौन पूरा कर पाता भाई। बहुत टक्कर बराबर की होने वाली है। यहाँ पर दोनों ही चैलेंजर बराबर की टक्कर पे हैं, क्योंकि पूड़ियाँ दोनों की समाप्त हो गई हैं। कुलदीप ने पहले समाप्त कर ली अपनी पूड़ी, आप देख सकते हैं, और अब बचे हुए हैं इनके पास। यहाँ पर शिवा ने बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत अमेजिंग, बहुत अच्छे। दोनों ही मेहनत कर रहे हैं लगातार। अब देखते हैं कौन जीत पाता है। अगर किसी को प्रॉब्लम है तो वो चैलेंज छोड़ के जा भी सकता है, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, बिल्कुल। चलिए, शिवा की काफ़ी एक्टिविटी अच्छी है और यहाँ पर कुलदीप भी काफ़ी तेज़ कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आपको सारा प्लेट खा करके, सारी थाली खा करके, मुँह खोल कर दर्शकों को दिखाना होगा कि हाँ, हमने चैलेंज पूरा किया। चलिए दोस्तों, यहाँ पर आप बताएं कौन जीतने वाला है। बहुत तेज़ कोशिश की है दोनों ही चैलेंजरों ने, बहुत खूब। 8-8 पूड़ियाँ रखी थी, छोले साथ में थे, प्याज भी थी जो सलाद के रूप में थी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत तेज़ी के साथ कोशिश की, और कुलदीप भाई थोड़ा पीछे रह गए हैं। अभी कह नहीं सकते कौन जीत पाया है इस वीडियो के विनर। बहुत तेज़ी के साथ कोशिश कर रहे हैं दोस्तों। खाइए इसको खींचिए जल्दी जल्दी और एकदम लपेट दीजिए एकदम, और खा सकते हैं तो बिल्कुल अपने आप को विनर बनाना है। कहीं है ये कहना लगे कि अभी थाली में है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। पानी ये है, पानी ये लीजिए, ले लीजिए, ये ली। चलिए, बहुत बढ़िया। अभी भी इसको खाएं, समाप्त करें, खींचिए। बराबर नहीं कह सकते हैं आंटी। यहाँ पर अभी भी कुलदीप कोशिश कीजिए। कुलदीप के पास अभी प्याज जो सलाद के रूप में रखी थी वो इनकी बची हुई है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्होंने एक्स्ट्रा भी और प्याज ले ली है और इन्होंने उसको समाप्त कर लिया है। आप देख ही सकते हैं। बहुत अच्छे, बहुत खूब। आप देख सकते हैं दोस्तों। बताइए क्या जीत पाए हैं क्या शिवा? मुँह खोलिए, जूम कीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जूम करके एक बार इनकी थाली भी देख लीजिए। हेलो, यहाँ पर देख लीजिए, इनके पास अभी बचा हुआ है जो छोले हैं वो बचे हुए हैं, सलाद के रूप में प्याज थी यहाँ पर वो भी बची हुई है। और कुलदीप से बात करते हैं। कुलदीप, आपके थाली में अभी है और शिवा ने खा लिया है, अपनी थाली समाप्त कर ली है, तो क्या आप अपने आप को हारा हुआ मानते हैं? हाँ, जीता मान सकते हैं कि शिवा जीत गए? जीत गए। अच्छा जी, चलिए शिवा से बात करते हैं। शिवा, तुम जीत गए हैं, इस वीडियो के विनर हुए हैं, कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है। बहुत दिनों से कह रहे थे आज चैलेंज हो गया, तो जितना तेजी से आपने कहा था हमसे उतना तेजी से खाया भी है। हाँ। तो काफ़ी हद तक मेहनत तो इन्होंने भी की थी, लेकिन कुछ ही मिनट की बात मान सकते हैं। 1 मिनट अगर इनको और एक्स्ट्रा मिल जाता हो सकता था ये इस वीडियो के विनर होते। चलिए, यहाँ पर मिनट की बात ये देखी जाती है। सबसे पहले जो भी अपनी महाथाली चैलेंज को खाकर पूरा करेगा उसको विनर की राशि यहाँ पर दी जाएगी। तो यहाँ पर जो विनर की राशि थी वो मैं आपको दे देता हूँ, 200 रुपये जो रखी गई थी। तो ये लीजिए अपने 200 रुपये। और क्या कहना चाहेंगे वीडियो के बारे में, बताइए। वीडियो को अच्छा लगता है वीडियो और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, सब्सक्राइब करें। उधर देख के बोलिएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हाँ, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शिवा का ये कहना है। तुम्हें क्या वजह रही भाई? खाए नहीं जा रहे, मतलब खाया नहीं जा रहा, क्यों? पेट भर रहा था। अच्छा, पेट भरा था। तो शिवा तो तुमसे छोटे हैं, फिर भी चल रही थी, कैड़ी थी। तो ये तो साथ साथ में एक ही जगह से आई हैं, खाना तो एक ही जगह से आया था, वो कैसे खा गए? ठंडी थी ना। तो ठंडी तो उनकी वजह को भी होंगी, तुम्हें उन्हें गर्म दी थी क्या? ना, चलिए, कोई बात नहीं दोस्तों, अपनी बात रख रहे हैं। कुछ ठंडी थी, कुछ इधर उधर की बातें बता रहे हैं, कोई बात नहीं। चलिए, यहाँ पर जो वीडियो के विनर है वो शिवा है। हाँ, यहाँ इस वीडियो में वीडियो के विनर हो गए हैं शिवा। चलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में, तब तक देखते रहिए चैलेंज XY।